रांची रेलवे स्टेशन पर ट्रेन में जहर खुरानी करने वाले गिरोह के 4 लोगों को आरपीएफ ने गिरफ्तार किया है। सभी बंगाल के रहने वाले हैं। इससे पहले भी नवंबर और दिसंबर में चारों ने 4 यात्रियों को जहर खिलाकर लूट कर भाग गए थे। आरपीएफ ने यात्रियों से अपील की है कि अगर आप ट्रेन में सफर करते हैं या सफर करने की योजना बना रहे हैं तो आपको ऐसे गिरोह से सतर्क रहना पड़ेगा। जहर खुरानी करने वाले या इस तरह के गैंग अक्सर खाने पीने की चीजों में नशीली दवा मिलाकर देते हैं। अगर ट्रेन में कोई अनजान व्यक्ति कुछ भी दे तो उसे ना खाएं। गिरोह के लोग अक्सर होटल और मंदिर के पास होते हैं।